बरमूदा ट्रायंगल के रहने वाले कौन हैं हाँ बरमदा बरमूदा ट्रायंगल एक ऐसी फर्जी ट्रायंगल है जिसके निकात हकीकी हैं एक तस्वुर की ट्रायंगल है लेकिन खास निकात से नकात हकीकी हैं मुराद ये है कि कोई बाकायदा ट्रायंगल खींची नहीं गई बल्कि दुनिया के किसी खत्े इसको एक जगह एक नुकतः बना लें तो दो खुतों से जोड़ दें तो एक फर्जी ट्रायंगल वजूद में आ जाती है बरमदा एक जजीरा है जो अमरीका के जनूब में उसके मशरक की तरफ का जो हिस्सा है यूं टिकोन एक सीधी प्लेट बनती है जनूब में अमरीका के अम्रीक, शमाली अमरीका के जुनूब में मशर की तरफ एक यूं एक सतह सी बनती है उससे कुछ फासले पर हट कर समंदर में वाक़ है छः सौ मील क, या इसके लगभग होगा ही लेकिन शायद ज़्यादा मुझे अब सही याद नहीं पूरी तरह उसको अगर फिलाडेल्फिया से को एक किनारा बनाकर एक नुक्ता बनाकर एक खत खींचा जाए बरमदा और फिलाडेल्फिया के दरमियान और तो ये मशरक़ और ज़रा शमाल में हट कर होगा और अगर दूसरा खत खींचा जाए जो की तरफ आ ना मगरब की तरफ और इससे फिर भी कुछ शुमाल बनेगा बरमदा से तो उसको अगर पोर्ट अरिका से मिलाया जाए पोर्टरिका भी एक शिमाली अमेरिका के जनूब में एक अलग आज़ाद मुल्क है छोटा सा तो पोटोरिका से अगर उसको मिला दें उस नुकते को तो ये बरमदा ट्रायंगल बनेगी ये अमेरिका के जो खत है बता रहा हूँ ये बरमदा है और ये ट्रायंगल बन जाएगी इस ट्रायंगल के मतलब एक बात तो खत है कि इसमें गैरमूली तौर पर अचानक हादसा हुए हैं इसमें कोई शक नहीं तमाम तो मसदा तहकीक़त से ये बात मैंने खूब छानबीन की है कि जहाज़ अचानक गायब हो गए समुद्री जहाज अचानक गर्क हो गए बाद एस ओ एस भेजने का भी वक्त नहीं मिला कोई उनका निशान नहीं अच्छे बल आते बातें करते अचानक गायब हो गए ये हकीकत है लेकिन इस पर अफसाने बन गए हैं और वो अफसाने ये हैं कि यह कोई गैर मुल्की मखलूक है जो इसके कब्जे में है ये जगह वो आती है और जहाज़ों को चक्के ले जाती है और ये वजह नहीं बताता कि इस ट्राइंगल के अंदर क्यों काम करती है वो मखलूक इससे बाहर निकल के उसको इजाज़त क्यों नहीं है और कोई मखलूक है तो हर जगह पहुँचे मगर बाहर ये कहानियाँ और अफसाने बन गए हैं इस पर एक अमरीकन लाइब्रेरियन ने बहुत अच्छी किताब लिखी थी मैंने बुरमुद्र ट्रायंगल के हक़ में भी कुछ किताबें पढ़ी हुई हैं लेकिन तहकीक के सिलसिले में मैं चाहता था कि मुखालिफ जो दलाइल हैं वो भी मालूम करूँ मुझे उसका नाम याद नहीं रहा मगर था वो लाइब्रेरियन और उसने इस मजमून पर तमाम मवाद इकट्ठा किया और तमाम अखबार की फ़ाइलें देख कर उन दिनों तक पहुँचा जब वाक़ा हुआ है और फिर कहानियों की छानबीन की तो पता चला कि हर मौके पर एक गैर मामूली अचानक तूफ़ान लाजमन आया था जिन लोगों ने दावा किया कि नहीं था उनकी पूरी नज़र नहीं थी ये नहीं कि झूठ बोला है उन्होंने मगर इसने मुख्तलिफ जायजे लेकर उस जमाने के साबित किया है कि ये वो ख़त खत्ता है जहाँ जोग्राफियाई लिहाज से अचानक हवाएँ रुख बदलती हैं अचानक तूफ़ान उठते हैं तो बरमा ट्राइंगल उस ट्रायंगल का नाम है और बाकी कहानियाँ हैं हर साथ का अचानक होना हकीकत है वो हर साथ क्यों वजूद में आते हैं ये कहानियाँ हैं इन पर अतम की कोई अहतमाद नहीं करना चाहिए महज तवाम तो हैं